Welcome to Mom Star Series. So my name is Dr. Tanema Singhal, and today we have Mrs. Nikita Logde from Thane, Mumbai. So आज की जो स्टोरी है ये बहुत इंस्पायरिंग है उन सारी मदर्स के लिए जिनको लगता है कि उन्होंने शुरू में अगर ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे को नहीं करा पाए तो अब पॉसिबल नहीं होगा. आज हमारे साथ मिसेस निकिता हैं जिन्होंने वो करके दिखाया है जो कि समटाइम्स लोगों को लगता है कि ये पॉसिबल नहीं है. बट आई एम सो प्राउड टू प्रेजेंट हर विद मी हियर फॉर अ रिलैक्सेशन जर्नी जो कि अभी इंडिया के अंदर कॉन्सेप्ट अभी उसका बहुत ज्यादा पॉपुलर नहीं है. लोगों को ये नहीं पता है कि रिलैक्सेशन क्या होता है, क्या ये पॉसिबल भी है, यानी कि एक मदर दोबारा अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा सकती है अगर किसी भी वजह से वो शुरू में ब्रेस्ट फीड नहीं करा पाई या कुछ दिन करा करके उसने बंद कर दिया तो वो दोबारा ब्रेस्ट फीडिंग करा सकती है. और आज हमारे साथ मिसेस निकिता है जिन्होंने ये करके दिखाया है अपने पूरा विल पार और दूसरों के लिए इंस्पिरेशन है. सो वेलकम निकिता टू द मॉम स्टार सीरीज. थैंक यू सो मच मैम. सो प्लीज निकिता टेल अस मोर अबाउट योरसेल्फ. Okay, myself, Mrs. Nikita Logde. I am born and brought up in Thane, Maharashtra itself. I did my schooling in Dombivli in Thane district. And after that, I pursued my graduation BSc Nursing from JJ College of Nursing, Bhaikala, Mumbai. And after graduation, I worked as a tutor in one of the college. And after 1 year, I wanted to pursue post-graduation. So I went forward, I pursued my post-graduation MSc Nursing in Obstetrics and Gynecological Nursing, again from my parent institute, that is JJ College of Nursing, Mumbai. And after I post-graduated from my institute, so I am working currently in a reputed college as a lecturer under the Affiliated University of Maharashtra since last 7 years, ma'am. Great. So you are MSc in Nursing. That's a great, great thing to know. Yes, ma'am. Okay, so coming on the next question. What was your biggest challenge in breastfeeding or relactation journey? Both, tell us both the things. Initially, I will start with my challenge during breastfeeding. So when I was delivered, ma'am, I was delivered in a private hospital in Thane. And then after delivery, since I belong to OBG background, I knew immediately within half an hour, baby should be put to breast. But due to pandemic situation and there were a lot of admissions in the hospital for delivery, along with me, there was one mother who was undergoing LSCS in the another OT room. So due to shortage of staff, shortage of health personnel worker, I was not allowed to breastfeed my babies till 4 hours. Since I was delivered at 6:30 p.m. and baby was handed over to me around 9:30-10 p.m. So I felt guilt in myself. I am from a medical background. I know the importance of breastfeeding, and still I have not been handed over my baby to breastfeed within half an hour. And after that, then there were so much challenges like latching issue. When I was discharged from the hospital, I came home and the baby didn't latch properly. I watched so much YouTube videos. I tried each and every position, but still baby was not latching properly. So I had to switch to formula feed. And that guilt was there continually. I was feeling that guilt in my mind. What is the use of my knowledge? I'm not able to breastfeed my baby itself, being from the same field. Then I approached at least 2 to 3 lactation consultants. But the thing was that for latching, if you have the lactation consultant or the person in front of you, then they can help you with the hold and all. Even if we have theoretical knowledge, but practically it is very difficult because I was a first time mom. So I know all the holds. But how to hold the baby for the first time, it was very difficult. So I wanted that practical any consultant would have taught me, but that was not possible due to pandemic situation. So I consulted one of the lactation consultant and she guided me very well at that time. So slowly then my baby in the month of August I got delivered. So that entire month she was mostly on formula feed itself, and I knew that I should avoid bottle because if she if gets used to bottle then she will not come do the breast easily. So I wanted to avoid bottle completely. So I used Vati spoon. With the help of Vati spoon, I used to feed her each and every time. And then I used to again put her back to the breast for to latch her properly. So it took me around 1.5 months to bring her properly in a proper way to breast. And this was my challenge. But after that, then my exclusively breastfed my baby for last 6 months.
After that, I didn't face any supply issue as well as the lacking issue. So initially, how only did that relaxation came to your mind? Why? What was the problem that you had to think about relaxation then? Yeah, the one thing was that in the month of March, I fell ill. Even though I was not diagnosed as COVID, but the symptoms which I was showing off was definitely similar to COVID. So I was suggested to get admitted in the hospital. So I was admitted for 1 week in the hospital. So during that period, I was away from my baby. And that time my supply was well established, because in the hospital also I used to express. Each and every time I get the chance, I used to express. That time my supply was very good. But slowly, slowly, I think I have reduced the frequency of expressing the milk in the when I was in the hospital. So that was one of the reasons that my supply reduced. After 1 week, when I came home, I didn't put the baby to breast. That was my first mistake. I thought that I was on antibiotics like injection meropenem, augmentin, these were the drugs given to me in the hospital. So I thought that for at least 1 week, I should not breastfeed the baby. So because of that, immediately when I discharged from the hospital, I came home on Saturday. And again, Monday, I had high-grade fever. So again, Tuesday, I had to get admitted. So that again, the second entire week also I was in the hospital. And that was the period when my supply diminished a lot. Because that time I was in so much high-grade fever, I had pain. So I was not able to express also. I had so much of weakness, fatigue. And that during that period, my supply diminished a lot. And after that, when I returned home, I was on one of the antibiotics. So again, what the mistake I did, I thought that I'm on this oral antibiotic, so I will not feed the baby. So for 10 days, the period when I was on antibiotic, I didn't breastfeed my baby. And after that, when I tried to put her to the breast, first issue was that my supply was diminished and I was hardly getting only 5 to 10 ml, even if I used to pump. And second thing, she didn't want to latch properly. So this is the journey where my lactation started to hamper. So this was by what time? Like 6 months you were ill and all this started. So all these challenges started at what time exactly? I mean, until 6 months, I had exclusively breastfed her. Then during her eight months, when she was, her 8 month was running, at that time, these all issues started. Okay. By the time she was on solid. So at that time also, I consulted a few people who were experts. So they told me now she is on solid, so you can express and give. So there is no need for full supply also. So, but then somewhere I thought, you know, yeah, I have to, means itna agar 6 months tak maine kiya hai, so I can do it further. So that one thing I had, you know, it kept triggering me every time. So yahan se main sabko ye cheez bolna chahungi, क्योंकि ये बड़ा कॉमन एक लोगों को लगता है कि 6 months तक फीडिंग करा लिया बस बहुत हो गया, चलो हो गया ना, बहुत है. तो हमको ऐसा नहीं है, बिकॉज WHO क्या बोलता है कि आप 2 years एंड अबव जितना मदर एंड बेबी कंफर्टेबल है, दे शुड ब्रेस्ट फीड. तो ये एक मदर का कॉन्शियस डिसीजन होना चाहिए, ये नहीं कि उसको किसी ने अगर बोल दिया तो वो ये डिसीजन ले ले. तो जैसे निकिता के साथ भी हुआ कि उसको अंदर से लगा कि नहीं, मुझे अभी और फीड कराना है. वो एक मेडिकल प्रोफेशन से है, इसकी इम्पोर्टेंस को समझती है. मगर आप कोई भी जो भी देख रहा है, अगर उसको ऐसा लगता है कि आपको अंदर से अगर लगता है कि मैं अपने बच्चे को फीड करा सकती हूँ, तो गो आउट, गो फॉर टेक हेल्प. यू कैन 100% डू रिलैक्टेशन अगेन. तो अगर आपके मन में ये रह रहा है कि अब मेरा हो गया सारा, सब तो बोल रहे हैं कि अब क्या करोगी पिला के, लेकिन मेरा मन करता है कि मैं अपने बच्चे को फीड कराऊं, तो गो फॉर इट. 100% relaxation is possible, and that's why Nikita is here to guide you all and give you all a hope ki ye possible hai. Okay, Nikita. So 8th month pe ye start hua, and then your main challenge was low milk supply and the baby was not coming on the breast. So both the things were interrelated, because baby was not coming on the breast, so that's why milk supply was low. Both the things were, and because low supply, baby was not coming on the breast. So okay, this was the challenge. फिर आपने कैसे सर्च करना शुरू किया relaxation के बारे में? Actually, ma'am, first आपका वीडियो मैंने कभी देखा था, जब भी in the month of August, जब भी मेरा बच्चा 1 month का था, at that time latching के related जब भी मुझे बहुत problems आ रहे थे, तो I used to search videos. तो उसमें मैंने आपका एक वीडियो देखा था कि बच्चे को latch कैसे कराना है. तो उसके बाद फिर मेरा बच्चा latch करने लगा, तो फिर मैंने
तभी मैंने वो छोड़ दिया, वो इशू इतना मेरे रिजॉल्व दिमाग हो में गया, वो इशू रिजॉल्व हो गया था। फिर अभी जब 8 मंथ में मेरा रिलैक्सेशन का मैंने स्टार्ट किया, तो मुझे मैंने बहुत सर्च किया फेसबुक पे, गूगल पे, तो वहां पे सब लोग ने एक चीज, मतलब जो लोग ब्लॉगर्स थे उन्होंने जो एक चीज कॉमन बोली कि सीख सपोर्ट, पहले तो एक बराबर से आप गाइडेंस लो रिलैक्सेशन के, ऐसे नहीं कि ये लिया सब लिया, पानी का आउटपुट मीन्स इंक्रीज किया तो बढ़ेगा, नहीं, कुछ तो एक प्रॉपर प्रोटोकॉल रहेगा उसके लिए, तो उसके लिए प्रॉपर गाइडेंस लो। तो एट दैट टाइम आई फेल्ट कि आई शुड कॉन्टेक्ट यू, एंड सो दैट थ्रू यू आई केम टू नो दैट देर इज एक्चुअली प्रोटोकॉल फॉर रिलैक्सेशन विच आई वॉज नॉट अवेयर एट ऑल, बिकॉज इन फेसबुक ऑल्सो आई एम अ मेंबर ऑफ वेरियस ग्रुप, सो देवर टेलिंग टेक दिस टेक दैट इंक्रीज वाटर वाटर सप्लाई पम्प 8 to 12 times a डे, देन द सप्लाई विल इंक्रीज। बट इतना सब करके भी देर आर सम पीपल की जो लोग में सप्लाई नहीं बढ़ रहा है, बट क्यों नहीं बढ़ रहा है, तो उसका एक प्रॉपर प्रोटोकॉल फॉलो करना चाहिए। वो मैंने आपसे सर्च करके मुझे पता चला कि ऐसा प्रोटोकॉल है, एंड आई एम फॉलोइंग दैट प्रोटोकॉल फ्रॉम द डे वन। यस, रिलैक्सेशन एक सर्कल की तरह है, सर्कल के डिफरेंट स्पाइक्स हैं, तो हर स्पाइक अगर हमारा ठीक से चलेगा तभी हमारा सर्कल ठीक से मूव करेगा। अगर हम जो हमने को दूसरी जगह से गाइडेंस मिलती है या हम कई जगह पे पढ़ते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट स्पाइक्स हैं, तो अगर मदर कोई एक स्पाइक कर रही है या टू स्पाइक्स कर रही है या थ्री स्पाइक्स कर रही है, तो उससे आपका सर्कल अच्छा नहीं घूमेगा। आपको क्या चाहिए, अगर सर्कल अच्छा मूव करना है तो यानी सारे स्पाइक्स एक साथ वर्क करने चाहिए, यूनिसन में वर्क करने चाहिए। दैट इज द होल प्रोटोकॉल जिसके अंदर चीजें हम लोग बताते हैं एंड अकॉर्डिंगली उसको मैनेज करते हैं। सो दिस इज वन थिंग अबाउट रिलैक्सेशन जो कि सबको जानना चाहिए कि रिलैक्सेशन के लिए आपको एक प्रॉपर प्रोटोकॉल फॉलो करना होता है। इट इज नॉट लाइक कि एक चीज कर लिया दूसरा चीज कर लिया उससे हो जाएगा, ये सब चीजें। सो बेसिकली सो आई वुड लाइक टू आस्क यू वन थिंग, देन हाउ वॉज योर एक्सपीरियंस विद मी, दिस आई वुड लाइक टू आस्क यू। Actually, it was excellent, ma'am. Because first, initially, when I took your 10 days package, so at that time only I started to see the results. Ultimately, means not the extreme results, but जहाँ पे मैं 5 to 10 cc pump कर रही थी, वहाँ पे अभी मैं थोड़ा 50 to 60 cc pump कर रही थी each session में. तो वहां से मुझे मोटिवेशन मिला। फिर उसके वजह से आपने बोला कि 1 month का सपोर्ट और गाइडेंस आप प्रोवाइड करेंगे, उसके वजह से डेफिनेटली वर्क फॉर इंक्रीजिंग द सप्लाई फॉर रिलैक्सेशन। तो तभी से लेके फिर अभी तक फिर मेरा आपके साथ जो भी एक्सपीरियंस, इट इज वेरी गुड मैम, आई वुड से इट इज द बेस्ट एक्सपीरियंस आई हैव गॉट। मींस अगर आपका गाइडेंस नहीं मिलता तो ऑब्वियसली मैम अभी जितना मेरा आउटपुट है उतना मेरा ऑब्वियसली नहीं होता, बिकॉज मैं सिर्फ पंप करते रहती ट्राई नहीं करती, पावर पंपिंग भी किया मैंने, बट वॉट इज द यूज अगर आउटपुट नहीं बढ़ रहा है तो कुछ तो एक इशू रहेगा, और वो इशू आपने फाइंड आउट किया एंड यू ट्राई टू सॉल्व दैट इशू मैम। So the experience is excellent. So I would suggest कि other moms जो देखेंगे video, तो अगर वो भी अगर कुछ relaxation related या breastfeeding related issues है, तो अगर आपसे वो लोग guidance लेंगे तो seriously मुझे तो लगता है उनको बहुत successfully होने वाले वो आगे जाके अपना breastfeeding journey. That is my personal experience. Thank you so much. तो बेसिकली मैं यहाँ पे ये बताना चाहती हूँ अपने व्यूअर्स को जो भी देख रहे हैं, हम लोग जो रिलैक्सेशन है उसमें पहला एक मदर के साथ ना एक थोड़ा हमारा जान पहचान जैसे होना होता है ना, तो 7 to 10 days के लिए हम पहले मदर को बोलते हैं कि पहले वो जो उसका एक जो खोया हुआ उसका एक जो होप है ना वो वेले वापस आना शुरू हो। तो वो 7 to 10 days में वो जब पहले कुछ थोड़ा सा रिस्पॉन्स देखती है कि यस मेरा पहले इतना कम था अभी कुछ बेटर हो गया, तब उसको जरूरत होती है कि वो एक साथ पूरा 1 month के लिए मेरे साथ आए, क्योंकि तब मैं उसके साथ जब रेगुलरली हर 5 days में रेगुलरली वर्क करती हूँ कि अच्छा अभी क्या हुआ 4 days में, लेट्स डू दिस लेट्स डू दैट, तो हम लोग एक स्ट्रक्चर्ड वे में जा पाते हैं। तो इसीलिए मैंने इसको 2 levels में बनाया है, लाइक पहले 7 to 10 days विल वर्क आउट विद द मदर, सी कि उसको क्या क्या रिस्पॉन्स कर रहा है उसकी, बिकॉज हर सबकी बॉडी डिफरेंट है, हर बच्चा डिफरेंट है, हर मदर डिफरेंट है, तो कैसे रिएक्शन आएगा ये मुझे भी देखना होता है पहले 7 to 10 days, एंड देन गेटिंग टू अ 1 month थिंग उसमें हम सबसे अच्छा। सो आई वुड लाइक टू आस्क यू वन थिंग, आई थिंक वी आर ऑन डे 21 टुडे ऑफ दैट 1 month, एंड सो वी एज यू टोल्ड दैट यू स्टार्टेड विद 5 to 10 cc, और अभी जो है बच्चे का पूरा नीड्स ब्रेस्ट मिल्क का पूरा हो जा रहा है, हो रहा है इजीली हो रहा है मैम, करेक्ट। फॉर्मूला का अभी तो मुझे जरूरत पड़ रहा ही नहीं है, जितना मैंने इतना 2 months में 1 1 week में एक एक मेरा डब्बा जो खत्म होता था,
कभी लिटरली वो मेरा मेडिकल स्टोर वाला भी पूछता है, अभी आप फॉर्मूला लेके नहीं जाते क्या हुआ, तो हमको बोलना पड़ता है, नहीं अभी जरूरत नहीं है। जरूरत नहीं है, बिकॉज उसको भी लगता होगा कि इनका तो बच्चा बड़ा है, अभी क्या कर रहे हैं ये लोग, ऐसा हाँ तो नहीं वही, कि कोई और एनिमल मिल्क शुरू कर दिया या क्या कर दिया, क्यों नहीं डब्बा हाँ लेके जा रहे हैं, बिकॉज ब्रेस्ट फीडिंग को बिल्कुल, तो कोई सोच नहीं पाता ना कि अभी पहले फॉर्मूला ले रहे थे इतने बड़े बच्चे के लिए, अभी क्या हो गया, वापस ब्रेस्ट फीडिंग कैसे शुरू हो गया, वो हाँ भी थोड़ा सा एग्जैक्टली, अवेयरनेस कम है ना हम लोग के वहाँ पे, ये चीज। यस सो गर्ल्स दिस इज वन मोर सच अ बिग न्यूज की हमारा निकिता जितना बच्चे का रिक्वायरमेंट है, इसका बच्चा 9 मंथ्स का है ना यस निकिता? यस मैम, नाइन सो मंथ हर बेबी इज 9 मंथ्स ओल्ड एंड इसका जितना भी डेयरी का रिक्वायरमेंट है बच्चे का मिल्क का, वो सारा निकिता इस समय पंप करके ब्रेस्ट फीड दे रही है बच्चे को। डायरेक्टली फीडिंग यस पॉसिबल नहीं हो पा रही है, वी आर ट्राइंग टू वर्क ऑन द डिफरेंट विंडोज कि हम बच्चे को किसी तरीके से ब्रेस्ट पे ला सके, बट यस आई वुड आई ऑल्सो टेल यू कि जरूरी नहीं है कि बच्चा हमारा वापस आ जाए, सो डोंट कीप वो, आप बिल्कुल 100% होप्स ना रखें बिकॉज दैट इज अ प्रोसेस, बिकॉज बच्चा एक अपने आप में इंडिविजुअल एंटिटी है, वो वापस ब्रेस्ट पे आएगा कि नहीं ये जरूरी नहीं है, वी कैन गिव इट अ ट्राई, वी कैन ऑलवेज वर्क ऑन दैट, बट यस ब्रेस्ट मिल्क कैन बी इंक्रीज, वो क्वांटिटी विल वेरी फ्रॉम मदर टू मदर, बट यस रिलैक्टेशन में ब्रेस्ट फीडिंग में ब्रेस्ट मिल्क विल कम बैक, बट बच्चे को लैच कराना दैट इज डिफरेंट, दैट हैज टू बी लाइक वर्कड अपॉन, एंड बच्चे के ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है कि बच्चा कित क्या चीज प्रेफर करता है। सो अगेन दैट वॉज अ ग्रेट थिंग टू अंडरस्टैंड एंड टू नो। सो निकिता आई वुड लाइक टू आस्क यू वन थिंग कि ड्यूरिंग दिस जर्नी, ये पूरा चीज है, कई बार आपको अप्स एंड डाउन्स महसूस होते होंगे कि कभी कभी डाउट भी शुरू में लगता होगा, अभी तो जैसे पूरा कॉन्फिडेंस है, बट शुरू में अगर ऐसा कोई डाउट ऐसा लगता था तो उसमें आपको मेरे से बात करके कैसा आपको लगता था कि क्या इसमें कुछ होप्स आपको मिलती थी उस चीज से? एक्चुअली स्टार्टिंग में जब भी आपका कंसल्टेशन लेने से पहले मेरा सप्लाई बहुत लो था, तो एक्चुअली तभी तो मैंने पूरा गिव अप कर दिया था कि नहीं शायद नहीं हो सकता, बेबी भी लैच नहीं करेगा, सप्लाई भी नहीं बढ़ रहा है तो बेबी लैच ही नहीं करेगा, बिकॉज विदाउट सप्लाई भी बेबी को इंटरेस्ट नहीं आएगा ना, ऑफर ब्रेस्ट ऑफर किया तो भी। बट आपसे फिर फर्स्ट टाइम बात करने के बाद थोड़ा एक ऐसा क्लिक हुआ कि नहीं पॉसिबल है, क्योंकि आपने डे वन से मोटिवेट किया था, 6 मंथ तक एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड किया है तो आप कर सकते हो, तो वो मेरे दिमाग में था कि हाँ 6 मंथ तक मेरा बेबी को मेरा सप्लाई सफिशियंट था तो शायद मैं अभी कर सकती हूँ, मेडिकल इश्यूज की वजह से सप्लाई ड्रॉप हुआ था लेकिन बट मैं कर सकती हूँ, तो वो एक चीज मेरे मन में बार बार था कि मेरा सप्लाई वापस आ सकता है क्योंकि मैंने 6 मंथ तक एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीड किया है। और उसके बाद फिर आपसे जब भी अभी 7 10 डेज का कंसल्टेशन हुआ या फिर अभी जो हमारा 1 मंथ का कंसल्टेशन चल रहा है, उसमें आप 5 5 डेज में हमेशा प्लान में थोड़ा मॉडिफिकेशंस करते हो जिससे कि सप्लाई बढ़ना चाहिए, क्योंकि आपका भी गोल ये है कि मदर का रिलैक्सेशन का जर्नी सक्सेसफुल होना चाहिए, तो एवरी 5 डेज में आप जब भी फॉलोअप लेते हो तो आप सब चीजें मॉडिफाई करते हो, अच्छा ये कर रहे हो ठीक है उसमें अभी ये ऐड करके देखो और सप्लाई बढ़ेगा, और ये भी करो और सप्लाई बढ़ेगा, तो आपसे ये मुझे मोटिवेशन मिलता है कि ये मॉडिफिकेशन के वजह से आज जितना भी मेरा सप्लाई बढ़ा है वो सिर्फ आपका मोटिवेशन और जो भी प्लान आपके आपने बताया हुआ मैं फॉलो कर रही हूँ उसके वजह से ही जो मेरा सप्लाई बढ़ा है वो ही है। के लिए थैंक यू सो मच। वो तो वो दैट इज यू आर मोस्ट वेलकम, बट आई वुड ऑल्सो से कि बताती मैं सबको हूँ, मेरे पास इतनी मदर्स मुझे रीच आउट करती हैं, बट मैं ये नहीं बोलूंगी कि 100% सबको रिजल्ट्स मिलता है, आई एम वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग ये नहीं बोलूंगी, बिकॉज दूसरी तरफ से भी बराबर का ही उसमें वो होना चाहिए, अगर मैंने बोला है कि इसको इतनी बार करना है तो मुझे अगर फॉलो अप पे कोई अगर ये बोल रहा है कि मैम टाइम नहीं मिला, बच्चे के साथ ऐसा हो गए, तो ऑब्वियसली बात है ना कि वो रिजल्ट्स नहीं आएंगे, तो इसलिए ये दोनों दो डबल साइडेड, ये टीम वर्क है कि मैंने आज जो चीज बताई तो मुझे 5th डे पे आप वो मुझे वापस पलट के बताओगे कि यस आई वर्कड ऑन दिस, ये उसका रिजल्ट है, अगर रिजल्ट उतना हमारा फेवरेबल नहीं है तो विल वर्क इट आउट कि अच्छा चलो ये वर्क नहीं किया तो लेट्स वर्क इट आउट ऑन द अदर वे, बट अगर कोई मुझे अगर ये बोलेगा कि टाइम नहीं मिल पाया ये था, तो ऑब्वियसली रिजल्ट्स विल वेरी, सो इट इज ऑलवेज अ टीम वर्क, एक तरफ का नहीं है, इट इज आई विल नॉट टेक ऑल द क्रेडिट टू माई सेल्फ बिकॉज आई अंडरस्टैंड कि उसमें कितना मेहनत है, इट इज नॉट एन ईजी थिंग, रिलैक्सेशन इज नॉट ईजी, एक छोटे बच्चे के साथ वर्क करना, रेगुलरली पंप करना, शेड्यूल्स करना, जो जो चीजें मैं बताती हूँ वो सब फॉलो करना, इट्स नॉट एट ऑल ईजी, तो इट्स नॉट अ केक वॉक कि सबको लगता है कि अरे ये तो इजिली हो जाएगा, अभी निकिता ने कर लिया तो हम भी कर लेंगे, सो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि निकिता ने जो किया है वो आपको भी करना होगा,
दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक इट वेरी क्लियर, क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशंस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको ये क्लियर होना चाहिए कि मुझे क्या क्या करना होगा उसके अंदर. सो लास्ट थिंग आई वुड आस्क यू, आप पहले तो मुझे दो चीजें बताओगे, एक तो प्रेग्नेंट लेडीज को आप क्या मैसेज देना चाहते हो, दूसरा एक्सपेक्टेड जो मदर्स हैं, अभी जो मदर्स बन चुकी हैं, बेबी डिलीवर हो गया है एंड कोई फेस कर रही है इश्यूज, उनको क्या देना चाहोगे? तो बोथ द वेज, फर्स्ट टेल मी फॉर योर मैसेज टू प्रेग्नेंट लेडीज. ओके, फॉर प्रेग्नेंट मदर्स आई वुड सजेस्ट कि ब्रेस्ट फीडिंग के अवेयरनेस आप प्रेगनेंसी में ही लेके रखो. तो इमीडिएटली आफ्टर डिलीवरी यू शुड नॉट बी फेसिंग एनी प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू लैचिंग और बेबी इज नॉट कमिंग टू ब्रेस्ट. मीन्स मेरा तो यही है कि जितना हो सकता है बॉटल अवॉइड करो ड्यूरिंग फर्स्ट फ्यू मंथ्स ऑफ बेबीज लाइफ. प्लीज ट्राई टू अवॉइड बॉटल एंड प्लीज ट्राई टू लैच द बेबी. तो उसके लिए आपको जो भी मीन्स दोज हु आर फ्रॉम मेडिकल फील्ड वो लोग को पता रहेगा बेसिक्स, व्हाट आर द बेसिक्स ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग. बट जो लोग को पता नहीं है वो लोग प्लीज प्रॉपर गाइडेंस लो कि कैसे करता है, ब्रेस्ट फीडिंग का इंपॉर्टेंस क्या है, उसका एडवांटेजेस क्या है. ऑब्वियसली डिसएडवांटेजेस तो कुछ भी नहीं है ब्रेस्ट फीडिंग के, बट उसका एडवांटेजेस क्या है, व्हाट आर द व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग, हाउ इट शुड बी इनिशिएटेड ड्यूरिंग द अर्ली डेज ऑफ द बेबीज लाइफ. तो ये सब नॉलेज आप पहले प्रेगनेंसी में लेके रखो सो दैट यू विल नॉट गेट पैनिक आफ्टर डिलीवरी. सो दिस इज एंड ऑब्वियसली उसके साथ डाइट एंड ऑल थिंग्स. इसमें एक बहुत अच्छी चीज ऐड ऑन करूंगी निकिता, मैंने ये चीज क्योंकि मैं यूजुअली मदर्स के साथ जब बात करती हूँ तो वो लोग यही बोलते कि हमें किसी ने बताया नहीं, ना हमको प्रेगनेंसी में बताया था, डिलीवरी के बाद भी हमें किसी ने बताया नहीं. सो व्हाट आई हैव डन राइट नाउ, मैंने ये सारे जो आप ये बोल रहे हो ना ब्रेस्ट फीडिंग बेसिक्स के मैंने पूरा 10 वीडियोस का एक सेट बना करके रेडी कर लिया है. तो उसमें दैट इज फॉर प्रेग्नेंट लेडीज इटसेल्फ, कि उसके अंदर उनको सारा बेसिक्स पता चल जाएगा ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, बिकॉज प्रेगनेंसी के टाइम क्या है ना, आपके पास थोड़ा टाइम होता है कोई चीज को स्टडी करने के लिए, समझने के लिए. एक बार डिलीवरी होने के बाद बेबी आपके हाथ में आ जाता है ना, एक तो आपका खुद का फिजिकल कंडीशन, फिर बेबी के साथ आपको रेगुलरली उठना है, सब काम करना है, सारा कुछ देखना है बेबी का. उस समय आप नया कुछ सीखने बैठोगे ना तो वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है उस समय. तो इसीलिए इम्पोर्टेंट है कि हम कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि प्रेगनेंसी में उनके लिए पूरा सरफेस नॉलेज हो कि बेसिक्स क्या होते हैं. तो उसके ऊपर मैंने एक पूरा सेट बनाया है, आपको भी शेयर करूंगी. सो वील हैव आई विल हैव मोर मेडिकल नॉलेज इनटू दैट कि कहीं पे कोई चीज मिस हो रही होगी तो आई विल डू दैट. बट आई जस्ट मुझे अभी आपकी बात से ये बात याद आई कि बिकॉज नाउ आई हैव मेड दैट काइंड ऑफ वीडियोस जो सेट्स में होंगे एंड मदर कैन वॉच वन बाय वन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, सो शी विल गेट ऑल द ब्रेस्ट फीडिंग बेसिक्स. और न्यू मदर्स के लिए जो जो प्रॉब्लम्स आती हैं शुरू में, जैसे जॉन्डिस हो गया या बेबी का थ्रश हो गया, बच्चे का वेट नहीं बढ़ रहा है या बच्चा दूध नहीं पी रहा है, लैचिंग इश्यूज, इसके लिए मैंने एक अलग सेट बनाया है फॉर न्यू मदर्स, उसमें भी 10 वीडियोस हैं. तो दिस वे आई एम वर्किंग आउट कि हम मदर्स को कैसे ज्यादा से ज्यादा नॉलेज दे पाए और उनको तैयार कर पाए इन सब चैलेंजेस के लिए. सो निकिता, व्हाट इज योर मैसेज टू द मदर्स हु आर ऑलरेडी मदर्स नाउ? Those who are already mothers, please don't stop breastfeeding. अगर मेरे जैसा इशू है कि मेडिकल इशूज है या कुछ इश्यूज है जिसके वजह से आपको अपने बच्चे से थोड़ा दूर रहना पड़ा और ब्रेस्ट फीडिंग पॉसिबल नहीं है, तो प्लीज पंप करके दो, बट सी टू इट दैट एटलीस्ट 2 साल तक तो बच्चे को ब्रेस्ट मिल जाना ही चाहिए. सॉलिड स्टार्ट कर रहा है तो अभी जरूरत है, क्योंकि बहुत सारे मतलब डॉक्टर्स भी बोलते हैं अभी तो सॉलिड स्टार्ट है तो अभी क्या जरूरत है, नहीं हो रहा है तो क्या जरूरत है, जाने दो, सॉलिड्स है, ये मिल्क दे सकते हो, एनिमल मिल्क दे सकते हो, ऐसा. बट नहीं, बट इतना आपको जानना है कि आपको अपने बच्चे के लिए क्या बेहतर, या आपको ज्यादा पता है डॉक्टर से या रिलेटिव से, जो भी लोग हैं वो लोग से ज्यादा आपको बेहतर पता है, क्योंकि आपने उसको बर्थ दिया है वो बच्चे को. तो इसके लिए मेरा मेन मैसेज फॉर द मदर्स हु आर ऑलरेडी पोस्टमार्टम डिलीवरी हुआ है उनके लिए यही है कि ब्रेस्ट फीडिंग स्किप मत कीजिए. कुछ भी हो जाए ब्रेस्ट फीडिंग करते रहिए. अगर आपको पॉसिबल नहीं है ब्रेस्ट फीडिंग करना तो पम्प करके दो. बट ये जो ब्यूटीफुल जर्नी है जो मैंने 6 मंथ देखा कि इट इज अ वेरी ब्यूटीफुल जर्नी ऑफ बॉन्डिंग बिटवीन यू एंड योर बेबी, तो ये जर्नी कुछ भी करके मिस मत करो, स्किप मत करो, स्टॉप मत करो. दिस इज माय मैसेज टू द मदर्स हु आर डिलीवर्ड एंड करंटली हु आर ब्रेस्ट फीडिंग देयर बेबी. और एक मैसेज और, बिकॉज दिस इज अ डिफरेंट सीरीज व्हिच दे आर वी आर डूइंग टुडे, जो मदर्स अभी ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करा रही हैं बट दे आर लुकिंग आफ्टर सच काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन, उनको आप क्या मैसेज देना चाहोगे? व्हाट मैसेज? ओके, जो ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करा रहे और मतलब ढूंढ रही हैं, दे आर सर्चिंग फॉर रिलैक्सेशन, जैसे आप ढूंढ रहे थे उस समय. हां हां, तो अगर वैसे ये वीडियो देखता है तो व्हाट मैसेज यू वांट टू गिव टू देम? ओके, द मैसेज आई वुड लाइक टू गिव, इफ
पॉसिबल सो दे कैन कंसल्ट यू और एनी ऑफ द कंसल्टेंट्स दोज हु आर गिविंग प्रॉपर गाइडेंस. क्योंकि एज मैंने थोड़ी देर पहले बोला था कि रिलैक्सेशन एक प्रोटोकॉल है, कि आज आपने पंपिंग चालू किया और कल आपको रिजल्ट्स मिला, ये सब बिल्कुल पॉसिबल नहीं है. इट कैन टेक अप टू डेज, अप टू वीक एंड मैक्सिमम अप टू मंथ्स ऑल्सो टू सी द 100% रिजल्ट. तो उसके लिए भी अगर आपको लगता है कि ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई कम है, गिव अप कर दे रहे हो, तो ऐसा कुछ मत करो. आप पॉसिबल है, अगर आपने इतने महीने अगर अपने बच्चे को फीड किया है, अब आगे भी कर सकते हो. तो उसके लिए प्रॉपर एक कंसल्ट करो किसी से भी, फैमिली सपोर्ट लो. फैमिलीज में अगर बोलते हैं कि नहीं अभी जरूरत नहीं है, तो वो लोग को कॉन्फिडेंस मिलो कि नहीं, इम्पोर्टेंस उनको समझाओ कि क्या है ब्रेस्ट फीडिंग, क्या है ब्रेस्ट मिल्क के इम्पोर्टेंस, एडवांटेजेस क्या है, ये सब उनको समझाओ. एटलीस्ट अगर आपको आपके फैमिली का सपोर्ट मिल रहा है तो भी अच्छा है, उनके सपोर्ट से भी आप आगे जाके रिलैक्सेशन कर सकते हो. नहीं तो फिर एक प्रॉपर कंसल्टेंट ढूंढिए, लैक्टेशन कंसल्टेंट ढूंढिए, जिनसे आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा एंड देन यू विल सी द रिजल्ट्स. बट प्लीज डोंट लूज द होप कि अभी होगा ही नहीं, मुझसे ये नेगेटिविटी जो रहेगा वो निकाल दो. इट इज ये पॉसिबल. सबसे इम्पोर्टेंट, यस इट इज पॉसिबल. मेन चीज सबको आपको जाना, इट इज पॉसिबल, डोंट लूज होप, वर्क ऑन इट, गेट प्रॉपर गाइडेंस, गेट प्रॉपर प्रोटोकॉल, वर्क ऑन दैट एंड फ्लाई हाई. थैंक यू सो मच निकिता टू कम हियर एंड शेयर योर जर्नी विद अस, बिकॉज यू नो दिस वीडियो ऑब्वियसली व्हेन इट गोज टू सोशल मीडिया वी आर नॉट श्योर हम कितनी मदर्स की लाइफ को चेंज कर सकते हैं. बिकॉज आई अंडरस्टैंड कि ब्रेस्ट फीडिंग को लेके हमारे अवेयरनेस नहीं है, बट येस आई फील कि हर मदर चाहती है कि वो अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराए. वो कई बार बहुत हेल्पलेस भी फील कर सकती होगी कि मुझे कुछ प्रॉपर हेल्प नहीं मिल रहा है, मुझे कोई सही से गाइड नहीं कर रहा है. तो उसके टाइम पे एक ये जो रे ऑफ होप है कि अ मदर टेलिंग अबाउट हर सेल्फ कि आई कुड अचीव दैट एंड यू कैन ऑल्सो अचीव दैट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है उसके अंदर. So thank you so much again for sharing this whole beautiful journey of relaxation and even your breastfeeding journey with us and sharing your challenges also with us. Thank you so much. My pleasure. My pleasure. Thank you so much. Thank you so much. Bye-bye. Take care. Bye. You too. Take care. Bye.